हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास थर्ड, हाउ आर यू ऑल? आई होप ऑल आर फाइन. स्टूडेंट्स, नाउ एज यू कैन सी टुडे आई एम हियर विद अ न्यू चैप्टर एंड द चैप्टर नंबर इज अबाउट द चैप्टर फाइव. ओके, चैप्टर फाइव. स्टूडेंट्स, एज वेल एज यस्टरडे देयर वॉज कंप्लीटेड ऑल द एक्सरसाइजेज ऑफ द चैप्टर फोर विच वॉज अबाउट द हाउ क्लेवर. ओके, सो फ्रॉम टुडे देयर इज गोइंग टू बी स्टार्ट अ न्यू चैप्टर. And the chapter is about, the chapter's name is, It's Raining in Agambi. It's Raining in Agambi. Okay, there's a chapter and this chapter is about Agambi, which is a small village, okay, which is situated in Karnataka, okay, Karnataka. Agambi जो है वो आपका small village है, ठीक है, जो कि कर्नाटक में situated है. और ये जो story है वो अगम्बी की है. और इट्स अ रेनिंग इन अगम्बी मीन्स क्या होता है, अगम्बी जो विलेज है वहाँ पे रेनिंग हो रही है, ठीक है ना, रेनी सीजन है वहाँ पे, रेनी हो रही है. सो वॉट एवर थिंग्स हैव हैपेंड देयर ड्यूरिंग दी रेनी सीजन, ओके, एंड विच टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स पीपल हैव फेसेस देयर, ओके, हु बिलोंग्स फ्रॉम देयर, वी विल रीड अबाउट दिस ऑल इन दिस स्टोरी. ओके ओके स्टूडेंट्स, सो फर्स्टली Let me make you read to this chapter well. After that, we will explain to this one also. And let me tell you about the page number also. Students, we have the page number 56. So, it's very necessary to take out the page number 56. Everyone, take out the page number, this page number in your book. Have you open? Okay, fine. I think we should start the reading walk now, okay? Okay, start. Which is about the let's begin. So we will read to this one first. Agambi is a small village in Karnataka, you can say. It is in the hills of Western Ghats and often called Cherrapunji of South India. This place is known for its beauty, thick forest, animals and rare plants. Agambi Rainforest Research Station is ARRS is a field-based conservation and research organization. This place attracts many tourists as well as scientists and researchers. Okay, next, let us read the conversation between two school children to learn interesting facts about Agambi. Okay, next one is about that you have reading and comprehension. So start from here, the let's read. That's first by Madhav. Hi Geetha, wait for me, we stop walking so fast. Geetha, hurry up. Madhav, I want to reach school as fast as possible. Madhav, why? It's quite early. We have a lot of time to reach school. Let's join the cool and cloudy weather. Okay, students. Yes, so we were reading to this one. Madhav said, why it's quite early? We have a lot of time to reach school. Let us enjoy the cool and cloudy weather. Geetha, look at those dark clouds. I hope it does not rain. Madhav, of course it will rain. We live in Agambi. Geetha, I have forgotten to bring my umbrella. I don't want to get wet. Okay, next. Madhav, how can you forget to bring an umbrella? In Agambi, it's the wettest place in South India. On top of that, it is the monsoon season. It is the monsoon season. Okay, so let's start to read. Okay students, so let's start to know the explanation of this. Start. Agambi is a small village in Karnataka. Agambi jo hai wo ek chota sa gaon hai jo ki Karnataka mein hai. It is in the hills of Western Ghats. और ये किस जगह पे है, ये जो है ये वेस्टर्न जो घाट है, ठीक है, वहाँ की जो हिल्स जो पहाड़े हैं,
ठीक है, उसमें सिचुएटेड है एंड ऑफन कॉल्ड चेरापूंजी ऑफ साउथ इंडिया, और समटाइम्स इस वेस्टर्न घाट को हम चेरापूंजी के नेम से भी कॉल करते हैं, जो कि साउथ इंडिया का है. ओके, नेक्स्ट, दिस प्लेस इज नोन फॉर इट्स ब्यूटी, और ये जो प्लेस है अगंबी, ओके, ये जो प्लेस है वो अपने इट्स ब्यूटी मीन्स अपनी खूबसूरती से, अपनी सुंदरता के लिए, थिक फॉरेस्ट, वहाँ पे जो फॉरेस्ट हैं बहुत ही थिक फॉरेस्ट हैं, घने जंगल हैं, और वहाँ पे एनिमल्स भी हैं एंड रेयर प्लांट्स, और वहाँ के जो प्लांट्स हैं, जो अच्छे अच्छे वहाँ के जो प्लांट्स हैं डिफरेंट, इसके लिए ये जो प्लेस है बहुत ही ज़्यादा फेमस है. ठीक है, ओके. अगंबी रेन फॉरेस्ट रिसर्च स्टेशन इज ARRS इज अ फील्ड बेस कंजर्वेशन एंड रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन. अगंबी जो है वो रेन फॉरेस्ट, उसको रेन फॉरेस्ट के नेम से भी जाना जाता है, और वहाँ पर एक रिसर्च स्टेशन भी है. ठीक है, फील्ड बेस्ड कंजर्वेशन, और जो रिसर्च करने वाले होते हैं ना रिसर्चर, वो क्या करते हैं वहाँ पे रिसर्च करने के लिए आते हैं, वहाँ पे अपनी रिसर्च का ऑर्गेनाइजेशन करते हैं. दिस प्लेस अट्रैक्ट मेनी टूरिस्ट, और ये जो प्लेस है वो बहुत सारे टूरिस्ट को अट्रैक्ट करती है, मीन्स व्हेनेवर एनी टूरिस्ट कम देयर आर दे जस्ट विजिट देयर, तो क्या होते हैं वो अट्रैक्ट हो जाते हैं, वो अट्रैक्टिव हो जाते हैं, एंड अगेन दे वॉन्ट टू कम देयर, दे वॉन्ट टू कम इन अगंबी. ओके, और इस तरह से वो बार बार वहाँ पर आना चाहते हैं, एज वेल एज साइंटिस्टिक. ओके, साइंटिस्ट आपका है एंड रिसर्चेस, मीन्स टूरिस्ट भी अट्रैक्टेड होते हैं इस प्लेस से, साइंटिस्ट भी अट्रैक्टेड होते हैं, एंड जो रिसर्चर्स हैं जो कि रिसर्च करने आते हैं वो भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड होते हैं. ठीक है ना, इस अगंबी प्लेस से. ओके ओके स्टूडेंट्स, नाउ वी विल रीड नेक्स्ट वन. लेट अस रीड द कन्वर्सेशन बिटवीन टू स्कूल चिल्ड्रेन, एंड नाउ द स्टोरी इज अबाउट टू स्कूल चिल्ड्रेन. ओके, दोज हु आर मेकिंग कन्वर्सेशन टू लर्न इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट अगंबी, मीन्स यहाँ पे दो स्कूल के चिल्ड्रेन हैं, टू स्कूल चिल्ड्रेन हैं, जो कि आपस में कन्वर्स कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, एंड टू लर्न इंटरेस्टिंग फैक्ट, और वो इस तरह से कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट, इंटरेस्टिंग चीज़ें भी जो हैं, जो कि अगंबी के बारे में हैं, उसके बारे में वो टॉकिंग कर रहे हैं, बात कर रहे हैं. ओके ओके, तो चलिए हम लोग सबसे पहले हम लोग वर्ड मीनिंग देख लेते हैं, जो कि आपके वन साइडेड में है. कंजर्वेशन मीन्स प्रिवेंटिंग समथिंग फ्रॉम बीइंग वेस्टेड आर डिस्ट्रॉयड. ठीक है, प्रिवेंटिंग समथिंग फ्रॉम बीइंग वेस्टेड आर डिस्ट्रॉयड मीन्स जो भी चीज़ें डिस्ट्रॉय होती हैं, वेस्ट होती हैं, उनकी प्रिवेंट करते हैं वहाँ पे आकर के. रिसर्च, अ केयरफुल स्टडी ऑफ सब्जेक्ट टू डिस्कवर न्यू इन्फॉर्मेशन अबाउट इट. अ केयरफुल स्टडी मीन्स एक केयरफुल स्टडी करना ऑफ अ सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट के बारे में, और उसके बाद स्टडी करने के बाद उस न्यू इन्फॉर्मेशन अबाउट इट, और कुछ नए इन्फॉर्मेशन टेक आउट करना, उसको रिसर्च कॉल करते हैं. ठीक है, नेक्स्ट आपका है मॉनसून, द सीजन ऑफ हैवी रेन ड्यूरिंग द समर. समर जो है ना, समर आपका जो मौसम है, जो गर्मी का मौसम होता है, उसमें जो सीज़न होता है ना रेन का, रेन की जो सीज़न होती है, लाइक योर मई जून, ये सब आपका सीज़न होता है, जुलाई रेनिंग सीज़न होती है, उसी को बोलते हैं मॉनसून सीज़न. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. देयर इज़ अ बॉय एंड दैट बॉय नेम इज़ दैट चाइल्ड इज़ माधव, एंड देयर इज़ अ गर्ल, ओके, एंड दैट गर्ल इज़ गीता. या माधव गीता से आज करते हैं, हाय गीता, वेट फॉर मी, स्टॉप वॉकिंग सो फास्ट, मीन्स गीता इज़ जस्ट गोइंग टू स्कूल, एंड व्हेन माधव got to her, then he said to stop walking and stay with me, okay, and let's start to move with me, okay, Geeta. Then Geeta replied, hurry up. Geeta replied to Madhav, hurry up means ab jaldi karo Madhav. Why? I want to reach school as fast as possible. क्योंकि मैं स्कूल जो है वो जितनी पॉसिबल, जितनी जल्दी, उतनी जल्दी मैं स्कूल पहुँचना चाहती हूँ. माधव रिप्लाई करते हैं, वाई, क्यों, इट्स क्वाइट अर्ली मीन्स अभी तो बहुत टाइम है, अभी तो बहुत अर्ली है, बहुत टाइम है. वी हैव अ लॉट ऑफ टाइम टू रीच स्कूल. अभी हमारे पास स्कूल पहुँचने के लिए बहुत ही ज़्यादा टाइम है. वी हैव एनफ टाइम टू
ओके टू रीच द स्कूल. लेट्स इंजॉय द कूल एंड क्लाउडी वेदर. एंड देन माधव जो है वो गीता से कहते हैं कि आपको हमें क्या करना चाहिए, चलो और चलिए हमें आज का जो वेदर है क्लाउडी है कूल वेदर है पहले हम इसमें इंजॉय करते हैं, ठीक है ना. नेक्स्ट गीता, लुक एट दोज डार्क क्लाउड्स. यहाँ पे गीता जो है वो डार्क क्लाउड्स स्काई में जो है उसको शो कर रही है, पॉइंट कर रही है कि माधव आप स्काई में जो डार्क क्लाउड्स हैं उनको देखिए. आई होप इट डज नॉट रेन. और आपको नहीं लगता कि अभी रेन होने वाली है. माधव, ऑफ कोर्स इट विल रेन. देन माधव सेड यस ऑफ कोर्स इट विल रेन. हाँ अभी रेनी होने वाली है. वी लिव इन अगम्बी. एंड माधव जो है रिप्लाई करते हैं और हम कहाँ रहते हैं, अगम्बी में रहते हैं. गीता, आई हैव फॉरगेटन टू ब्रिंग माई अम्ब्रेला, आई डोंट वॉन्ट टू गेट वेट. और यहाँ पे गीता एक्सप्लेन कर रही हैं, आई हैव फॉरगेटन टू ब्रिंग माई अम्ब्रेला, मीन्स मैं क्या हुआ है, मैं अपना अम्ब्रेला जो है वो लाना भूल गई हूँ. आई डोंट वॉन्ट टू गेट वेट, इसलिए मैं वेट होना नहीं चाहती. बिकॉज इफ देर बी रेनी दैट मीन्स आफ्टर सम टाइम गीता विल बी वॉट गेट वेट, ठीक है ना. वो क्या हो जाएंगी, गीता जो है वो वेट हो जाएंगी. दैट्स वाई सी इज गोइंग टू स्कूल वेरी फास्टली. नेक्स्ट माधव सेठ, हाउ कैन यू फॉरगेट टू ब्रिंग एन अम्ब्रेला इन अगम्बी. एंड माधव जो है वो गीता से क्वेश्चन आस करते हैं कि आप कैसे भूल सकते हो, गीता आप कैसे भूल सकते हो अम्ब्रेला लाना. आप अम्ब्रेला लाना इस अगम्बी विलेज में, इस अगम्बी प्लेस में, आप जो कि आपको पता है कि ये क्या है, यहाँ पे जो हैवी रेन होती है, ठीक है ना. आप अम्ब्रेला लाना कैसे भूल सकते हो. इट्स द वेटेस्ट प्लेस इन साउथ इंडिया. और ये जो है वो वेटेस्ट प्लेस है, बहुत ही मीन्स यहाँ पे हमेशा क्या होता रहता है, रेनी होती रहती है. और यहाँ की जो अर्थ है, यहाँ का फ्लोर है, वो हमेशा वेट रहता है, ठीक है ना, भींगा रहता है आप कह सकते हैं. ऑन द टॉप ऑफ दैट इट इज़ द मानसून सीजन. ऑन द टॉप ऑफ दैट और स्काई में क्या है, मानसून सीजन भी है. और मीन्स अभी जो समर चल रहा है एंड ड्यूरिंग दैट समर सीजन ऑफ हैवी रेन, ठीक है ना, उसकी सीजन भी चल रही है. सो यू शुड नॉट फॉरगेट टू ब्रिंग योर अम्ब्रेला. ओके ओके स्टूडेंट्स, नाउ इट वॉज एक्सप्रेशन ऑफ पेज नंबर 56 एंड नाउ वी विल मूव टू द पेज नंबर 57. चलिए पेज नंबर 57 पर मूव करते हैं, ठीक है. चलिए पेज नंबर 57 है तो स्टार्ट करते हैं देखना. गीता, ओह डोंट लेक्चर मी, ओह डोंट लेक्चर मी. अब यहाँ पे गीता जब लिसन करती हैं, ओके दैट माधव वॉज सेइंग अबाउट टू ब्रिंग अम्ब्रेला, तो यहाँ पे गीता कहती हैं कि आप मुझे लेक्चर नहीं दीजिए, मीन्स डोंट डिस्कस विद मी. माई कजिन्स हैव कम फॉर अ विजिट. ओके आई गॉट सो बिजी टेलिंग देम टू रिमेंबर टू कैरी देयर अम्ब्रेला दैट आई फॉरगॉट माई ओन. ठीक है, मेरे कजिन जो हैं वो क्या करते हैं, विजिट करने के लिए आते हैं. आई गॉट सो बिजी, और इस तरह से क्या हुआ, मैं बहुत ही ज़्यादा बिजी हो गई टेलिंग देम टू रिमेंबर टू कैरी देयर अम्ब्रेलाज. और मैं बहुत ही ज़्यादा बिजी हो गई और मैं उन्हें रिमेंबर कराने लगी कि आप लोग अपने अम्ब्रेलाज को कैरी कर लेना, ले लेना. दैट आई फॉरगेट माई ओन, बट मैं अपना खुद अपना अम्ब्रेला लाना जो है उसको ब्रिंग करना फॉरगेट हो गई, भूल गई. माधव, डोंट वरी. देन माधव सेड ओके यू शुड नॉट बी वरी, ओके नो नीड टू वरी अबाउट दैट, आई हैव गॉट माइन. एंड माधव सेड नो नीड टू बी वरी बिकॉज आई हैव माई ओन अम्ब्रेला. वी विल शेयर इफ इट रेन्स, और हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास एक अम्ब्रेला है एंड इफ देयर विल रेन सो आई विल शेयर माई अम्ब्रेला विद यू. ओके नेक्स्ट गीता, वेल थैंक यू फॉर द ऑफर. एंड देन गीता रिप्लाइड, थैंक यू सो मच फॉर दिस सपोर्ट. ओके बट योर स्मॉल अम्ब्रेला वोंट बी एबल टू सेव माई शूज फ्रॉम गेटिंग वेट. अब यहाँ पे गीता कह रही हैं बट आपका जो स्मॉल मीन्स जो आपका छोटा सा अम्ब्रेला है ना, वोंट बी एबल, इससे मैं क्या होगा, इससे आप मेरे शूज को, ये मेरे शूज को जो है वो वेट होने से सेव नहीं कर सकता है. मीन्स आपका अम्ब्रेला बहुत ही स्मॉल है और इससे मेरे जो शूज हैं वो वेट हो जाएंगे. माधव, यू आर राइट. माधव सेड यस यू आर सेइंग राइट.
अम्ब्रेला डजंट प्रोटेक्ट आवर शूज़। और यहाँ पे माधव कहते हैं कि आप सही कह रहे हो, अम्ब्रेला जो है वो हमारे शूज़ को प्रोटेक्ट नहीं कर सकता, उसकी सेविंग नहीं कर सकता। वी विल ऑल्सो हैव टू बी केयरफुल ऑफ द पडल्स ऑन द रोड, क्योंकि वी विल ऑल्सो हमें क्या करना होगा, टू बी केयरफुल मीन्स केयरफुल होना होगा टू द पडल्स ऑन द रोड, मीन्स रोड पे जो पडल्स हैं उससे हमें केयरफुल रहना होगा। गीता, वॉट अबाउट आवर बैग्स, एंड देन गीता आस्क अबाउट हर बैग, योर अम्ब्रेला इज टू स्मॉल टू कवर अस। यहाँ पे गीता आस्क करती है कि आपका अम्ब्रेला जो है बहुत ही स्मॉल है, और ये जो अम्ब्रेला है वो मीन्स क्या होगा, मेरे बैग को भी सेव नहीं कर पाएगा, मेरे बैग भी वेट हो जाएगा। एज वेल एज आवर बैग्स, ओके, कवर अस एज वेल एज आवर बैग्स, ठीक है, हमारा जो बैग है वो भी वेट हो सकता है, बिकॉज यू हैव वेरी शॉर्ट अम्ब्रेला, वेरी स्मॉल अम्ब्रेला। आई डोंट वॉन्ट माई बुक्स एंड नोट बुक्स टू गेट वेट, और यहाँ पर गीता कहती हैं कि मैं अपने बुक्स और नोट बुक्स को भी वेट कराना नहीं चाहती, उसको भिगाना नहीं चाहती। माधव, स्टॉप कंप्लेनिंग सो मच, एंड देन माधव स्कोल्डेड टू गीता एंड सेड, यू शुड स्टॉप टू कंप्लेन अबाउट योर थिंग्स, टेल मी अबाउट योर कजिन्स इंस्टीड, वेयर हैव दे कम फ्रॉम, ओके। एंड नाउ माधव स्टार्टेड टू आस्क अबाउट गीताज कजिन, यहाँ पे माधव स्टार्ट पूछने लगे कि आप अपने कजिन्स के बारे में बताइए, वो लोग कहाँ से आए हैं, ठीक है ना। स्टार्ट हेयर, माई कजिन्स हैव कम फ्रॉम बैंगलोर, एंड देन गीता रिप्लाइड, गीता आंसर देती हैं, मेरे जो कजिन्स हैं वो बैंगलोर से आए हैं, ओके। काला एंड बेला वॉन्टेड टू सी अ रेन फॉरेस्ट, और काला और बेला जो हैं वो अगम्बी का जो रेन फॉरेस्ट है उसको देखना चाहते थे, ठीक है ना। यस्टरडे दे वॉक टू अगम्बी रेन फॉरेस्ट रिसर्च स्टेशन ARRS, ओके। और इस तरह से उन्होंने यस्टरडे क्या किया था, रेन फॉरेस्ट रिसर्च स्टेशन जो है जो कि अगम्बी में है, उस वहाँ पर उन्होंने वॉक किया, विजिट किया। दे कुडंट स्टॉप टॉकिंग अबाउट द नंबर ऑफ लीचेस, ओके, दैट क्लाइंब ऑन देयर बॉडीज, और इस तरह से दे कुडंट स्टॉप टॉकिंग, और इस तरह से वो लोग बात करने के लिए स्टॉप नहीं हो पाए, अबाउट द नंबर ऑफ लीचेस, ठीक है ना, नंबर ऑफ लीचेस दैट क्लाइंब ऑन देयर बॉडी, उनके बॉडी पे जो लीचेस चल रही थी, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं पिक्चर जो आपका है, वो उनकी बॉडी पे बहुत तेज़ी से चल रही थी। माधव, डिड यू वॉर्न देम अबाउट द लीचेस, यहाँ पे माधव कहते हैं कि क्या आपने उन सारे अपने कज़िन जो है उनको आपने वॉर्न किया था अबाउट द लीचेस, ओके। नेक्स्ट आपका है माधव, डिडंट यू वॉर्न देम अबाउट द लीचेस, क्या आपने उन लीचेस के बारे में उनको वॉर्न नहीं किया था। गीता, ऑफ कोर्स आई टोल्ड देम टू वेयर क्लोज फिटेड क्लॉथ एंड नी लेंथ सॉक्स एंड शू, ठीक है, यहाँ पे कहती है यस बिल्कुल मैंने उन लोगों को कहा था कि आप तो कैसे कपड़े पहनिए, क्लोज वियर फिटेड क्लॉथ मीन्स बिल्कुल फिटेड, जहाँ से ये जो लीचेस जो स्मॉल इंसेस्ट है, ठीक है, वो आपकी बॉडी में नहीं जा पाए, इसके लिए आप लोग बिल्कुल क्लोज फिटेड क्लॉथ पहनिए, और अपना जो उनका नी है उसको सॉक्स और शूज से, ठीक है ना, सॉक्स एंड शूज जो है वो बिल्कुल नी के लेंथ तक रखिए। द लीचेस स्टिल गॉट देम, उसके बाद भी लीचेस जो हैं वो उन्हें लीचेस ने उन्हें पकड़ लिया, ओके। स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पे आपके कुछ मीनिंग्स है, लेक्चर टीच समवन, लेक्चर क्या है, टीच समवन, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स ये आपकी आज की एक्सरसाइजेस थी, जो कि एक्सप्लेनेशन था, आप सबको इस पेज नंबर को, पेज नंबर 56 एंड 57 को रीड करना है, जो भी वर्ड मीनिंग है उनको नोटबुक में राइट कीजिएगा, इस चैप्टर को रीड कीजिएगा, एंड एटलीस्ट 10 हार्ड वर्ड्स भी आप राइट कर लीजिएगा अपने नोटबुक में, ओके। एंड रीड द चैप्टर वेल, एंड रीड द रिमेनिंग पेज ऑल्सो ऑफ द चैप्टर, ठीक है, वर्ड मीनिंग राइट कीजिए, हार्ड वर्ड्स राइट कीजिए, एंड देन इस चैप्टर को रीड कीजिए, and try to understand to this chapter also with explanation, okay now thank you, next day we will read about the next piece, okay now thank you, have a nice day.